आम आदमी पार्टी ਵੱਲੋਂ ਬਣਾਏ ਗਏ ਮਹੱਲਾ ਕਲੀਨਿਕਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੁਣ ਐਲੋਪੀ ਬਾਜਵਾ ਨੇ ਸਵਾਲ ਚੱਕਦੇ ਕਿਆ ਕਿ ਨਾ ਤਾਂ ਕੋਈ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮੰਤਰੀ ਨਾ ਐਮਐਲਏ ਇਥੇ ਇਲਾਜ ਕਰਵਾਉਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਸਗੋ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਵੀ ਜਦੋਂ ਬਿਮਾਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਉਹ ਵੀ ਅਪੋਲੋ ਹਸਪਤਾਲ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਸੁਣਾ ਹੋਰ ਕੀ ਕੁਝ ਕਿਆ ਬਾਜਵਾ ਨੇ ਕੀ ਸਰਾਸੂ ਦੇਖੋ 2 ਸਾਲ ਕੇ ਬਾਅਦ ਪੰਜਾਬ ਕਾ ਇਤਨਾ ਨੁਕਸਾਨ ਕਰ ਰਹੇ ਕਿ باوجود ਔਰ ਮੇਰਾ ਜੋ ਸਵਾਲ ਤਾਂ ਹੈਲਥ ਮਿਨਿਸਟਰੀ ਕੇ ਬਾਸ ਕਿ ਜੋ ਬੇਸਿਕ ਇਨਫਰਾਸਟ੍ਰਕਚਰ ਤੇ ਹੈਲਥ ਕਾ ਉਹ ਆਪਨੇ ਖਤਮ ਕਰ ਦਿਆ आम आदमी पर मैंने इनको पूछा कि आप बताएं चीफ मिनिस्टर से लेकर कोई इनका एक भी एमएलए या मिनिस्टर कभी आम आदमी में चक्कर लगाने की बात नहीं कि आप वहाँ इलाज करवाने गया क्योंकि जब चीफ मिनिस्टर साहब दो दफ़ा बीमार हुए वो अपोलो हॉस्पिटल दिल्ली में गए इनके मिनिस्टर जब बीमार होते हैं सारे के सारे टॉप प्राइवेट हॉस्पिटल्स में जाते देव नेवर गॉन मैंने कहा आप कार्ड देख सो so, अब ये उसी बात पर आ रहे तो उसका मतलब दो साल का तकरीबन पंद्रह सौ करोड़ का तो पंजाब का नुकसान हो गया हमारा एग्जिस्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर ख़त्म कर दिया डॉक्टर्स है नहीं दवाई है नहीं मशीन्स है नहीं स्टाफ है नहीं तो हैव सल्स कंसीडर्ड कि यह पॉलिसी फेलियर और जितने इनके स्कूल्स ऑफ हेमिनेंस है एक तो गिर गया जी बदोवाल में उसकी बिल्डिंग गिर गई छत गिर गई एक लेडी टीचर की डेथ हो गई गया oh, बात चार सौ पी एच सी बंद करके तो मुझे बताएं ये आम आदमी क्लिनिक का एडवांटेज किसको ये प्राइमरीली जैसे हमारी डिस्पेंसरीज थी वो डिस्पेंसरी किसी का ब्लड प्रेशर चेक करना है किसी का छोटा मोटा बीमारी है जो बेसिक बीमारी है उसका इलाज पहले ही चलता था हमारे स्पेशलाइज हॉस्पिटल्स चाहिए जैसे राजस्थान में थी कम से कम 25 लाख इंश्योरेंस तो दो भाई अगर जहाँ किसी को क्रिटिकली बीमार है उसको मदद की जरूरत है बाकी इलाज तो लोग पचास रूपए पास पास दो हजार चौबीस के लोकसभा की तैयारी शुरू कर दी थी बाकी स्टेट्स में जो अभी चुनाव नतीजे आए हैं कांग्रेस के उसको देखते हैं कितनी तैयारी पंजाब कांग्रेस हैं स्टेट के रीश चौधरी जी आए थे और इम्पोर्टेंट कांग्रेस के लीडर्स के साथ चर्चा हुई थी उस चर्चा में सारी बात हमारी जो तैयारी है वो हमने बता दिया कि वी आर वी आर फुली प्रिपेयर्ड टू टेक ऑन द प्रेजेंट गवर्नमेंट नेशनल लेवल पर भी बीजेपी जो पंजाब के साथ धक्का कर रही वो सारे इश्यूज हम लेके जाएंगे लोगों में क्योंकि ये नेशनल इलेक्शन होगी जो नेशनल गवर्नमेंट है मोदी साहब की जो उन्होंने पंजाब का हक मार रखा है देखिए हमारे पास कोई पोर्ट नहीं हमारे पास एक ड्राई पोर्ट था हजारों सालों से जो सिल्क रूट था अमृतसर वाला लाहौर अमृतसर उसके बाद फिर रावलपिंडी और फिर सेंट्रल एशिया को जाता था ये मैं समझता हूँ अंडर स्ट्रेटेजी पंजाब का नुकसान करने के लिए कई सालों से सेंट्रल से गवर्नमेंट ये बंद रखा हुआ आप देखिए अगर आप लॉ एंड ऑर्डर की बात ही करते हो तो आपका व्यापार कई सारे और देशों से चलता है जिनके साथ आपके ज्यादा अच्छे संबंध नहीं है तो इसलिए अगर मेरा मानना है कि पाकिस्तान का अटारी बॉर्डर खुलेगा पंजाब की तभी तरक्की होगी अगर पंजाब की तरक्की होगी दोनों पंजाबों की तो एक वेस्टेड इंटरेस्ट बनेगा लोगों का पीस को स्टैब्लिश करने में दोनों देशों में अगर शांति लानी है तो हंड्रेड परसेंट होना चाहिए और जान इसीलिए देखो पंजाबी पंजाबी नौजवानों के पास रास्ता क्या अपनी जमीन बेचो अपनी जायदाद बेचो और बाहर जाओ ये मैं समझता हूँ एक वेल आउट स्ट्रेटेजी है पंजाब का नुकसान कर सर इंडिया अलायंस को लेकर क्या आपका स्टैंड आज, आज भी वही है या कुछ बदला है हमारा एक सौ दस परसेंट वही स्टैंड है नथिंग टू डू विद